हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। स्टूडेंट्स, जैसा कि मध्य प्रदेश जिला न्यायालय भर्ती परीक्षा का एग्जाम 22 फरवरी 2022 को हो चुका है और 7 दिन आपको ऑब्जेक्शन के लिए मिलते हैं, जिसका आपने भरपूर फायदा उठाया होगा। और मेरे द्वारा आपको वीडियो बना के बताया गया था कि किस प्रकार से आपको ऑब्जेक्शन करना है और उम्मीद है कि आप लोग ऑब्जेक्शन कर चुके होंगे। और स्टूडेंट्स, एक बात और कि लगभग 2-3 महीने से आप लोग तैयारी कर रहे हैं और आपने एग्जाम दे दिया है। इसके बाद 5-6 दिन आपको रिलैक्स होने के लिए चाहिए थे, जो कि हो चुका है। लेकिन अब स्टूडेंट्स, आपको यहाँ पर फिर से तैयारी में लग जाना चाहिए, क्योंकि अब आप अगर ढील डालेंगे तो आपके हाथ से ये एग्जाम निकल जाएगा। तो अब हमें करना क्या है, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको मुख्य परीक्षा मतलब मेंस एग्जाम, जो कि हमारा डिक्टेशन का एग्जाम होने वाला है, चाहे वह शॉर्ट हैंड वाले हो या आपके टाइपिस्ट वाले हो, दोनों के लिए तैयारी करना आवश्यक है। अब उसकी कैसे तैयारी करना है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो अंत तक आप हमारे साथ में जुड़े रहिए। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले हमारे मन में आता है कि मुख्य परीक्षा मतलब मेंस एग्जाम, जिसमें हमारी डिक्टेशन होने वाली है। डिक्टेशन में अगर हम बात करेंगे शॉर्ट हैंड की, तो देखिए शॉर्ट हैंड में आपको 100 वर्ड पर मिनट वाली भी है और 80 वर्ड पर मिनट वाली भी है। आपको इसमें 5 मिनट की डिक्टेशन दी जाएगी और जिसको आपको पहले डिक्टेशन को लिखना है शॉर्ट हैंड में और उसके बाद में उसको ट्रांसलेट करना है आपको, और उसको कंप्यूटर पर टाइप करके उसका प्रिंट आउट होगा, वो वहां पर कलेक्ट हो जाएगा। तो ये रहेगी आपकी प्रोसेस शॉर्ट हैंड की। इसके बाद में आपका अगर जो टाइपिंग से है, तो टाइपिंग वालों के लिए एक पहले रहेगा आपका कि 30 नंबर का जो रहेगा वह रहेगा स्क्रीन पर देखकर। जैसा आप सीपीसीटी में अभी तक आप देखते थे कि आपको स्क्रीन पर मैटर आता था और आप उसको टाइपिंग करते थे, इस प्रकार से आपको रहने वाला है यहाँ पर 30 नंबर का। और जो 70 नंबर का बाकी रहेगा वो आपको डिक्टेशन के रूप में बोला जाएगा। डिक्टेशन होती क्या है, तो देखिए आपको आप जिस सेंटर पे आपका पेपर होगा, जहां पर भी आपका जिस कॉलेज में आपका सेंटर बनाया जाएगा, वहां पर साउंड लगे होंगे और साउंड में पहले से प्री रिकॉर्डेड आपका मैटर रहेगा लगभग 400 वर्ड का, क्योंकि 40 वर्ड पर मिनट की गति से बोला जाएगा। वो आपका रहेगा, आपको वहां पर वॉइस के रूप में सुनाई देगा आपको मैटर। आप उस मैटर को टाइप करना पड़ेगा आपको स्क्रीन पर, और वहां पर गलती की कोई गुंजाइश नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आपकी गलती होती है तो आपके नंबर काटे जाते हैं। अब सर आपने ये सब तो बता दिया, अब आखिरकार हम इसकी कैसे करें तैयारी? अब सभी के मन में यही क्वेश्चन आने वाला है और आ गया होगा। तो देखिए स्टूडेंट्स, जैसा कि बहुत से स्टूडेंट कह रहे हैं कि सर हमारे 65 नंबर हैं, हमारे 70 नंबर हैं, हमारे 80 नंबर हैं, क्या हमारा हो जाएगा सिलेक्शन? तो मैं आपसे कहना चाहता हूं स्टूडेंट्स, देखिए कि अगर मैं आज आपसे कह दूं कि आपकी लिस्ट 70 पर जाएगी या 75 पर जाएगी, तो क्या इसका मतलब ये होगा कि जो 65 वाला है अब वो इस तैयारी को छोड़ दे? ये बिल्कुल गलत डिसीजन हो जाएगा। देखिए, हो सकता है जैसे कि इससे पहले भी जब कोर्ट की डेट के बारे में बात कर रहे थे, तो उसका डेट का हम कह रहे थे कि मार्च में होगा एग्जाम, लेकिन अचानक से फरवरी में आ गया और बहुत से स्टूडेंट कहने भी लगे कि यूट्यूबर्स तो कुछ भी बता देते हैं। तो ऐसा ही है, आज हम कट ऑफ बता रहे हैं, हमारे पास कहीं ऑथेंटिक तो हमारे पास में रिजल्ट्स है नहीं सभी के। हो सकता कि जो स्टूडेंट आपको 80 नंबर बता रहा हो उसके किसी फ्रेंड के ज्यादा आ गए हो, तो वो उस चक्कर में उसके कम भी हैं, लेकिन फिर भी आपको डराने के लिए नंबर बता रहा हो। तो हमारा ये कहना है, आप किसी की बातों पर, किसी भी अफवाह पर ध्यान मत दीजिए। अगर आपके 65 से भी ऊपर नंबर हैं तो आप अपनी तैयारी करिए डिक्टेशन की। हो सकता है अगर आपका नाम आ गया, फिर आप क्या करेंगे? फिर आपके पास पछताने के अलावा कुछ नहीं रहेगा। और उसके अलावा दूसरा ऑप्शन है कि आप 1 महीने का तक आपको तैयारी करना है, उसके बाद रिजल्ट आ जाएगा तो आपको पता ही चल जाएगा कि आखिरकार में कब आपका मेंस होने वाला है और सिलेक्शन है या नहीं। अगर सिलेक्शन होगा तो आप आगे तैयारी रखना, नहीं होगा तो अभी तक जो प्रिपरेशन जैसी इस पेपर की करी थी उस प्रकार से आपकी टाइपिंग की भी जो है उसको भी आप भूल जाना, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन रिस्क मत लेना। ये बात ऐसी होती है कि जैसे सब्जी में अगर नमक ज्यादा हो गया तो फिर उसका कुछ नहीं हो सकता, कम हो गया तो उसको आप सही कर सकते हैं। इसी प्रकार से अगर आपने टाइपिंग बिल्कुल ही नहीं करी 1 महीने तक, तो फिर आपका कुछ नहीं हो पाएगा, फिर आप पछताने के। लेकिन अगर आपकी धीरे धीरे अभी टाइपिंग हो जाती है तो आपको बहुत हेल्प मिलेगी आपकी प्रिपरेशन करने में। इसलिए मेरा ये कहना है कि अगर आप जनरल ओबीसी से हैं तो 65 से ऊपर अगर आपके नंबर हैं तो आप तैयारी करना स्टार्ट कर दें। एससी एसटी से हैं तो 60 से ऊपर अगर आपके नंबर है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो चाहे हैंडीकैप हो, आप सभी लोग
टाइपिंग की तैयारी कर दीजिए स्टार्ट। 1 महीने तक ही आपको करना है। अगर आपका नाम आ गया तो आप कम से कम मेंस की करेंगे, और नहीं आया तो आप भूल जाना उस चीज को। लेकिन आज से अगर आपने तैयारी करना छोड़ दिया ना, तो ये बहुत आपके लिए बहुत ज्यादा गलती हो सकती है आपकी। कहें हम कि हिमालय जितना बड़ा पहाड़ है ना, इससे भी बड़ी आपकी गलती कहलाएगी अगर आपने ये कर दी तो। इसलिए मेरा कहना है, अगर आपके 65 से ऊपर भी नंबर है तो रिस्क मत लेना, 1 महीने तक तैयारी करना डिक्टेशन के लिए। करना कैसे है, तो अब बहुत से स्टूडेंट्स का क्वेश्चन रहता है कि सर हम यहाँ पर जो हमारी टाइपिंग चल रही है सर, उसमें हमारा हम उसको कर पा रहे हैं, हमारी 25 की स्पीड आ रही है। तो देखिए 25 की स्पीड आ रही है वो आपकी गलती थी। क्यों? क्योंकि जब मैंने 2 महीने पहले से जब स्टार्ट किया था, मैंने आप सभी से कहा था आप टाइपिंग की प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दीजिए। अब अगर आ भी रही है तो अगर आप दिन में 5 घंटे अपनी टाइपिंग को देते हैं तो आपका सिलेक्शन कहीं ऐसा नहीं हो सकता कि ना हो। 5 घंटे कैसे देना है, तो देखिए स्टूडेंट्स, ऐसा नहीं है कि आपको लगातार 5 घंटे तक टाइपिंग ही करना है। आपको बिल्कुल टाइपिंग नहीं करना है 5 घंटे तक। आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको आराम से सुबह मॉर्निंग में आप 1 घंटा सबसे पहले उठकर यही काम करना है, फिर एक बार 9-10 बजे के करीब टाइपिंग कर लीजिए, फिर दिन में कर लीजिए, फिर शाम में कर लीजिए। साथ में जब जब आप टाइपिंग करें तब तब आपको उस मैटर को एक बार चेक, मतलब एक बार आपने डिक्टेशन सुन के 10 मिनट की आपने कर लिया, फिर उसके बाद उसको चेक भी करना है। अगर आपने चेक नहीं करा तो आपकी सबसे बड़ी, क्योंकि जब जब चेक करते हैं ना आप, तब आपको समझ में आता है कि हमारी गलती हो कहाँ रही है और हमें सुधार कहाँ करना है। इसी प्रकार से स्टेनो वालों को भी अपनी पहले शॉर्ट हैंड में आपको लिखना है, फिर उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके देखना है। और बेटर है, एक तो है कि आप रजिस्टर पर उसको ट्रांसलेट करें, वरना अगर आपका हो सके तो आप कंप्यूटर पर उसको ट्रांसलेट करने की प्रैक्टिस डालिए, क्योंकि लिखने में और कंप्यूटर पर टाइप करने में अंतर रहता है। आपको वहां पर कंप्यूटर पर टाइप ही करना पड़ेगा। इसलिए मेरा कहना है कि आप लोग ट्रांसलेट करके देख लीजिए पहले से शॉर्ट हैंड को भी, और अच्छे से इसकी प्रिपरेशन कीजिए। एक अहम बात जो मेन है यहाँ पर कि देखिए स्टूडेंट्स, मेरे द्वारा जो आपको डिक्टेशन दी जा रही है, जो कि हमारा ये ऐप है सक्सेस विथ यू, आपको इस पर भी हमने कोर्स लॉन्च कर दिया है। अगर आप वहां से डिक्टेशन के लिए कोर्स परचेस करते हैं तो फायदा आपको उससे ये होगा कि आपको वही डेडिकेटेड डिक्टेशन कोड मैटर से रिलेटेड दी जाएंगी। लेकिन यहाँ पर एक बात और, बहुत से स्टूडेंट्स का क्वेश्चन रहता है और कॉल आता है कि सर आप तो वही यूट्यूब पर भी आपकी डिक्टेशन है और भी यूट्यूबर्स डाल रहे हैं, फिर आपका ये मैं कोर्स परचेस क्यों करूं। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपको यूट्यूब पर हमारे द्वारा या अन्य यूट्यूबर्स के द्वारा वही डिक्टेशन डाली जा रही है जो नॉर्मल मैटर है, लेकिन कोड मैटर या बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ हर एक चीज बताना, आपको डायरेक्शन देना, आपको गाइडेंस देना, ये आपको तभी पॉसिबल होगा जब आप इस कोर्स को परचेस करेंगे। कोर्स को परचेस करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप ऐप को इंस्टॉल कीजिए और वहां पर स्टोर पर जाकर आप कोर्स को परचेस कर सकते हैं। अभी डिस्काउंट भी चल रहा है, कोर्स 599 का है, आपको 99 का डिस्काउंट मिल जाएगा और कोर्स 500 का मिलेगा। और ये एक वन टाइम आपका पेमेंट होगा, आपको फिर इसके बाद पेमेंट नहीं करना है। इसमें जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता, 2-3 महीने जितने भी टाइम लगता है, आपको फ्री, फिर उसके बाद में आपको डिक्टेशन डेली की 2 दी जाएंगी। साथ में बीच बीच में आपसे गूगल मीट्स के जरिए आपसे बात भी की जाएगी और आपको सही गाइडेंस दिया जाएगा। इसके बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप वो भी पूछ सकते हैं। अब स्टूडेंट्स एक बात, जैसे आप पर अगर कोई वर्ड नहीं बनता, चाहे वह शॉर्ट हैंड वाले हो चाहे टाइपिस्ट हो, आपको एक नोटबुक ले लीजिए अलग से और उस पर आप डेली के अपने वर्ड्स लिखिए और उनको डेली आपको देखना है कि हमने वह सही बना रहे हैं। क्योंकि बहुत सारे ऐसे वर्ड रहते हैं जो कॉमन रहते हैं और हम अक्सर उनमें गलती करते हैं, क्योंकि हमारे डेली की भाषा में हम कुछ भी वर्ड को तोड़ मरोड़ कर यूज करते हैं। लेकिन जब हिंदी की बात आती है, जब हमारा पेपर की बात आती है, तो हमें वहां पर बिल्कुल सही शब्द लिखना है। अगर हमने गलत लिख दिया तो हमारा नंबर कटने वाला ही है। तो स्टूडेंट्स, मेरा ये कहना है, एक नोटबुक मेंटेन करें, उस पर डेली के अपने वर्ड रखें। डिक्टेशन जब हम डिक्टेट करते हैं उसके बाद में भी आपको वर्ड बताएंगे कि कौन कौन से आपको लिखना चाहिए उसमें। लेकिन फिर भी आप अपने मन से भी, हो सकता मेरे लिए जो वर्ड्स कठिन ना हो, सरल हो, हम बना लेते हो, हम आपको ना बताएं, लेकिन आपके लिए वो कठिन भी हो सकते हैं, इसलिए आप अपनी नोटबुक पर नोट कर सकते हैं। स्टूडेंट्स एक बात और, पेपर में ज्यादा समय नहीं मिलेगा आपको। हो सकता है कि जैसे अभी आपका रिजल्ट में है तो 7 दिन तो आपके ऑब्जेक्शन के थे, फिर 7 दिन बाद आपका रिजल्ट चेक होगा
और हो सकता है 15 से 20 दिन और लग जाए। लगभग हो सकता है या तो 15 मार्च तक आपका रिजल्ट आ जाए या 30 मार्च तक आपका रिजल्ट आए। उसके बाद में फिर आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए भी बुलाया जाएगा आपको, फिर उसके बाद पेपर होगा। लगभग 2 महीने का हम समय मान सकते हैं कि मेंस के एग्जाम में होने वाला है। अब समय कम है, अब हमने 2 महीने कह दिया, लेकिन हो सकता कि आपका 1.5 महीने में ही आपका पेपर हो जाए, फिर आप क्या करेंगे, या हो सकता 3 महीने में पेपर हो जाए। तो इससे अच्छा है रिस्क हमें कवर करना नहीं है, हमें अपनी तैयारी करना चाहिए। और यहाँ पर एक बात और, आप हमारा डिक्टेशन का कोर्स तो परचेस करिए ही, साथ में आप अपने नज़दीक में जो भी कंप्यूटर सेंटर है जहाँ पर टाइपिंग आपको डिक्टेशन की करवा रहे हो, वहाँ पर भी जाना स्टार्ट करिए। क्यों? क्योंकि वहां पर आपको 10 से 15 स्टूडेंट एक साथ मिलेंगे, तो आपको पेपर में एनवायरमेंट जैसा मिलने वाला वैसा मिलेगा। घर पर आपको अकेले नहीं मिलेगा। घर पर आपको देखिए, दो चीजें हैं। आप जब टाइपिंग सेंटर पर जाएंगे तो 15 स्टूडेंट आपके साथ तैयारी कर रहे हैं, लेकिन क्या 15 का ही सिलेक्शन होगा? नहीं, सिलेक्शन उनका होगा जो सेंटर पर भी तैयारी कर रहे हैं, साथ में अपने घर पर भी अलग से तैयारी कर रहे हैं। जब जिनकी इतनी एडवांस तैयारी होगी, उन्हीं का सिलेक्शन होने वाला है। तो आपको क्या करना है, एक कंप्यूटर सेंटर पर तो आपको प्रैक्टिस स्टार्ट करना ही है, साथ में आपको अपने घर पर करना है। और घर पर भी जो हम डिक्टेशन आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, आप उनका यूज करिए। और जो आपके टाइपिंग सेंटर पे होगी, वहां तो डिक्टेट अलग से करी जाएंगी। एक बात और, ज्यादा शेयर करने का ना सोचिए, किसी का भला करने का ज्यादा ना सोचना। आपको सिलेक्शन लेना है, ऐसा ना हो कि आप जिसकी हेल्प करें, जिनको डिक्टेशन आप दें, पता चला कि वो सिलेक्शन ले जाएं और आप सिलेक्शन से बैठे रह जाएं। इसलिए अपने ऊपर ध्यान देना है, अपनी डिक्टेशन पर ध्यान देना है, अपनी टाइपिंग पर ध्यान देना है। अगर आज आपने किसी को हेल्प करने, ये बात सही है, हेल्प करना चाहिए, बट इतना नहीं कि आपका ही सिलेक्शन ना हो। पता चला आप भूखे और दूसरे को खाना खिलाएंगे, तो इससे फायदा नहीं होगा, कमजोर होकर आप ही मरेंगे। लेकिन हाँ, इतना है, आपका भी पेट भरे और सामने वाले का भी, मतलब आपकी भी अच्छी डिक्टेशन की प्रिपरेशन हो, सामने वाले को थोड़ा बहुत आप बता सकें। लेकिन मेरा प्रयास ये है, और मैं आपसे कहूंगा कि इस पेपर में आप अच्छे से प्रिपरेशन कर लीजिए। सिलेक्शन हो गया तो आप बहुत अच्छे आप पद पर बैठने वाले हैं। साय ग्रेड 3 का जो पद रहेगा या स्टेनो का, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट रहेगा इस जॉब में। तो स्टूडेंट्स, मेरा यही कहना है कि अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो, अगर एक बात और, यहाँ पर जो हमारा कोर्स लेगा, गाइडेंस उन्हीं को दिया जाएगा। अगर आप फोन नंबर आपको जैसा स्क्रीन पर देखने को मिल रहा है, अगर आप इस पर कॉल करके पूछेंगे भी कि सर हम अब क्या करें, अब क्या करें, तो मैं आपको तब तक गाइडेंस फोन पर नहीं दे पाऊंगा जब तक आपने हमारा कोर्स परचेस नहीं किया होगा। क्यों? क्योंकि जब तक हमें प्रॉफिट नहीं, हम आपको कैसे देंगे। तो अगर आपको हमारा गाइडेंस चाहिए है, कैसे इंस्ट्रक्शन रहेंगे, ये सब चाहिए है, तो इसके लिए आप हमारा कोर्स ऐप पर है, सक्सेस विथ यू के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उससे आप ज्वाइन हो सकते हैं। साथ में हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़िए, क्योंकि वहां पर भी बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिनसे आपका डिस्कशन होगा। साथ में हमारा फेसबुक पेज सक्सेस विथ यू को भी आप लाइक कीजिए, वहां पर भी आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा नॉलेज मिलने वाला है। तो स्टूडेंट्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम, आप इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी हमसे जुड़े, सक्सेस विथ यू के प्लेटफॉर्म से, और आपकी प्रिपरेशन होगी। और साथ में अब अगर आप डिक्टेशन का कोर्स लेते हैं तो इसमें बहुत कोर्ट के मेथड्स अवेलेबल करवाए जाएंगे, जिससे आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो सकती है। तो स्टूडेंट्स, ये थी हमारी स्ट्रेटजी। अगर आपको कोई और भी आपकी क्वेरी है, आप कमेंट में बताइए, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। बट कॉल आप अगर करें तो पहले कोर्स परचेस करें, उसके बाद कॉल करें, तो हम आपका गाइडेंस करेंगे। अगर आप बिना कोर्स परचेस करे और हमें कॉल करते हैं नॉर्मल जानकारी के लिए, टाइपिंग की कैसे तैयारी करना है, तो हम आपकी बिल्कुल भी हेल्प नहीं कर पाएंगे। स्टूडेंट्स, हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका हृदय की गहराई से धन्यवाद।